दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यामा एफजेड के बारे में। ज़्यादातर लोगों को शिकायत रहती है कि इसके इंजन में टिक टिक की आवाज़ आती है। पहले मैं आपको आवाज़ सुना देता हूँ। दोस्तों ये आवाज़ जो आप सुन रहे हैं, ये आवाज़ किसी टैबलेट की नहीं है। ये आवाज़ है डीकम्प्रेशर की, जो आपकी बाइक में लगा होता है। अगर आपकी बाइक में कभी भी ऐसी नॉइस आए तो आप अपनी बाइक का डीकम्प्रेशर चेक कराएं हमेशा।